सांप और चिड़िया की हिंदी कहानी। जंगल के एक बड़े से पेड़ की खोल में बहुत सी छोटी छोटी चिड़िया रहती थी। उसी पेड़ की जड़ में एक सांप भी रहता था। वह चिड़ियों के छोटे छोटे बच्चों को खा जाता था। एक बार चिड़िया सांप द्वार बार बार बच्चों के खाए जाने पर बहुत दुखी और विरक्त सी होकर नदी के किनारे आ बैठी। उसकी आंखों में आंसू भरे हुए थे। उसे इस प्रकार दुखी देखकर नदी किनारे रहते मेंढक ने पूछा, क्या बात है, आज रो क्यों रही हो? चिड़िया ने और जोर से रट हुए कहा, बात यह है कि मेरे बच्चों को सांप बार बार खा जाता है। कुछ उपाय नहीं सूझता, किस प्रकार सांप का नाश किया जाए। यदि आपके पास कोई उपाय है तो कृपया मुझे बताएं। मेंढक ने चिड़िया का एक अच्छे दोस्त ने नाते उसे एक अच्छी योजना दी और कहा, एक काम करो, मांस के कुछ टुकड़े लेकर नेवले के बिल के सामने डाल दो। इसके बाद बहुत से टुकड़े उस बिल से शुरू करके सांप के बिल तक बखेर दो। नेवला उन टुकड़ों को खाता खाता सांप के बिल तक आ जाएगा और वहां सांप को भी देखकर उसे मार डालेगा। चिड़िया ने ऐसा ही किया। नेवले ने सांप को तो खा लिया, किंतु सांप के बाद उस वृक्ष पर रहने वाले चिड़ियों को भी खा डाला। चिड़िया ने उपाय तो सोचा, किंतु उसके अन्य दुष्परिणाम नहीं सोचे। अपनी मूर्खता का फल उसे मिल गया।